हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आकाश। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल आकाश कंप्यूटर इंस्टीट्यूट में। फंक्शन ऑफ कीबोर्ड। आज हम सीखेंगे कीबोर्ड के क्या क्या फंक्शन है। पिछले क्लास में हमने सीखा था कीबोर्ड क्या है। चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट करे एक एक फंक्शन हम सीखते हैं। हमारे कीबोर्ड में 6 टाइप के टोटल श्रेणियों में इसको बांटा गया है। पहला है फंक्शन की, दूसरा है टाइपिंग की, तीसरा है कंट्रोल की, चौथा है नेविगेशन की, पांचवा है इंडिकेटर लाइट और छठवा है न्यूमेरिक की पैड। चलिए अब चलते हैं वन बाय वन। फंक्शन की फ्रेंड्स, आपके कीबोर्ड में सबसे ऊपर में जो दी होती है, ये देखिए F1, F2, F3, F4 से लेकर F12 तक, इसको हम बोलते हैं फंक्शन की। किसी भी सॉफ्टवेयर पर काम करते समय इनका प्रयोग उसी सॉफ्टवेयर में दी गई सूची के अनुसार अलग अलग तरीके से किया जाता है। हाँ फ्रेंड्स, हर सॉफ्टवेयर में ये हमारा जो फंक्शन की अलग अलग काम करेगा। एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको बता दूं। फंक्शन की F5 जैसे आप इंटर करेंगे तो आपका जो सिस्टम है रिफ्रेश होगा। जितने बार आप दबाएंगे आपका सिस्टम रिफ्रेश होगा। चलिए अब आगे चलते हैं। टाइपिंग की, ये हमारा दूसरा की है टाइपिंग की। चलिए इसके बारे में जानते हैं। सबसे ज़्यादा यूज टाइपिंग की का ही होता है। टाइपिंग की में दोनों तरह की अल्फ़ाबेट और नंबर शामिल होती है। इन्हें सामूहिक रूप से अल्फा न्यूमेरिक की कहा जाता है। टाइपिंग की में सभी तरह के सिंबल और पंक्चुएशन मार्क भी शामिल होते हैं। चलिए अब टाइपराइटर कीज के बारे में आपको बता दूं। ये कीबोर्ड का मुख्य हिस्सा होता है। यह मुख्य टाइपिंग संबंधी कार्य को रोक करने में काम आता है। इन्हीं की से हम किसी भी भाषा में टाइप कर सकते हैं। इसके लिए सिर्फ हमको कंप्यूटर में फॉन्ट बदलना रहता है। यस फ्रेंड, टाइपिंग की से आप जो भी फॉन्ट बदलेंगे उसको अलग अलग भाषा में आप टाइप कर सकते हैं। सिर्फ आपको फॉन्ट इसमें बदलना पड़ेगा जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल ऑलरेडी रहता है। चलिए टाइपिंग की में टैब बटन का क्या यूज है वो आप हम सीखेंगे। टैब का यूज एक साथ कई अक्षरों का स्पेस देने के लिए किया जाता है। दोस्तों, जैसे आप टाइपिंग की में टैब की को आप दबाएंगे तो उसमें बहुत सारा स्पेस मिलेगा। सपोज आपने एक कैरेक्टर टाइप किया है, कीबोर्ड बीच में आप स्पेस देख रहे हैं, यहाँ आप टैब बटन दबाएंगे तो यहाँ थोड़ा सा आगे खसकेगा, फिर दबाएंगे थोड़ा और आगे खसक जाएगा। तो इसके लिए हम टैब यूज करते हैं। इसके द्वारा आप पैराग्राफ को भी चेंज कर सकते हैं, कॉलम को, टेक्स्ट को, संख्याओं को एक सीधे में लिख सकते हैं। कुछ सॉफ्टवेयर में यह मेन्यू एक विकल्प से दूसरे विकल्प पर जाने में मदद करती है। हाँ फ्रेंड, टैब की का यूज, ये जो आप बटन देख रहे हैं यहाँ पे, ये है आपका टैब की। इसको आप दबाएंगे तो आप पैराग्राफ भी चेंज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम देखते हैं टाइपिंग की का दूसरा की, कैप्स लॉक। चलिए इसका यूज बताता हूँ। जो आप ये देख रहे हैं, ये फिंगर आपको दिख रही है, ये है कैप्स लॉक। इसका यूज बता रहा हूँ मैं आपको। इस की का यूज सभी लेटर्स को अपर केस में लिखने के लिए किया जाता है। जब कैप्स लॉक ऑन रहता है तो सभी लेटर्स अपर केस में लिखे जाएंगे और जब ये लॉक रहेगा तब इसको स्मॉल केस में लिखे जाएंगे। फ्रेंड्स, अभी लेटेस्ट वाले कीबोर्ड में जितने भी टाइपिंग कीज में कैप्स लॉक है उस सब में लाइट दी होती है। जैसे आप इसमें लाइट जलेगी, इसका मतलब ये रहेगा कि आपने जो भी टाइप करेंगे वो सारे कैपिटल लेटर्स में टाइप होने वाले हैं। अगर आपने इसको प्रेस किया और उसके बाद इसमें लाइट बंद हो गई तो आप जो भी टाइप करेंगे वो लोअर केस हो जाएगा। लोअर केस मतलब स्मॉल लेटर, अपर केस मतलब कैपिटल लेटर। चलिए टाइपिंग की में नेक्स्ट की है शिफ्ट की। इसका यूज हम बताते हैं। ये देखिए कीबोर्ड के राइट और लेफ्ट साइड दोनों साइड ये की दी होती है जिसको हम लोग शिफ्ट की बोलते हैं। इसको दबाकर यदि आप कोई अक्षर की दबाए तो वह अपर केस में ही टाइप होगी। हाँ दोस्तों, आप शिफ्ट की दबाकर कोई भी लेटर्स को, आप सपोज ए को प्रेस किया तो वो कैप्स में हो जाएगा। एक बात ध्यान देंगे, अगर आपका कैप्स लॉक पहले से ही ऑन है और उसके बाद आप शिफ्ट दबाएंगे तो ये आपका उल्टा वर्क करेगा।
जो आपका कैपिटल लिखना है वो आपका स्मॉल हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट की में चलते हैं हम। स्पेस बार, आपका ये स्पेस बार की भी टाइपिंग की है। ये आप जो बड़ी सी की देख रहे हैं इसको हम बोलते हैं स्पेस बार की। स्पेस बार की कीबोर्ड में सबसे बड़ी की होती है। इसका उपयोग कर्सर को एक स्पेस आगे खिसकाने के लिए किया जाता है। यस फ्रेंड, जैसे ही आप एक सेंटेंस टाइप करेंगे और आप स्पेस देंगे तो आपको वहाँ पे गैप मिल जाएगा। सपोज हमने ये टाइप किया स्पेस बार, फिर हमने यहाँ पे स्पेस का बटन की किया तो ये आपको स्पेस मिल गया, फिर हमने स्पेस दबा, फिर आपको कीबोर्ड। तो इसका यूज है दो की के बीच में, दो वर्ड या सेंटेंस के बीच में आप स्पेस दबाएंगे तो बीच में जो गैप दिखेगा उसको हम बोलते हैं स्पेस बार की, वहाँ पे स्पेस दिखाई देता है। चलिए अब हमारा नेक्स्ट की है इंटर की। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये है इंटर की। इंटर की का यूज हम लोग पैराग्राफ चेंज करने के लिए करते हैं। इसका यूज अगली लाइन शुरू करने के लिए किया जाता है। जब इंटर की को दबाया जाता है तो कर्सर अगली लाइन में जाने के लिए शुरुआत में चला जाता है। इंटर की को ओके बटन का कार्य भी करती है। यस फ्रेंड, जैसे आप इंटर दाबेंगे तो आप उसको नेक्स्ट लाइन में शुरुआत कर सकते हैं। जैसे मैंने पहला लाइन लिखा है इंटर की एक महत्वपूर्ण की है, मैंने यहाँ पे इंटर का बटन दबाया ये बटन को तो नेक्स्ट लाइन में आ गया, ये देख रहे हैं। फिर मैं यहाँ पे नेक्स्ट दबाऊंगा इंटर तो नेक्स्ट लाइन में आ जाएगा। चलिए ये हमारा इंटर की कंप्लीट हो गया। चलिए इंटर की हमारा कंप्लीट होने के बाद अब हम चलते हैं बैक स्पेस की। ये हमारा टाइपिंग की का लास्ट की है। चलिए ये आप बैक स्पेस देख रहे हैं। हाँ दोस्तों, बैक स्पेस में बैक साइड का एरो चिन्ह दिखाई देगा तो आप समझ जाएंगे बैक स्पेस है। इसे दबाकर आप कर्सर के बाईं ओर लिखे अक्षर को मिटा सकते हैं। ऐसा करने पर कर्सर अंत में टाइप किए गए अक्षर को मिटाते हुए बाईं ओर लौटता है। जैसे आपने कोई सेंटेंस लिखा, जैसे यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, ये देखिए मैंने एक सेंटेंस यहाँ पे कंप्लीट करके लिखा हुआ। अगर यहाँ पे मैंने बैक स्पेस का कर्सर रख दिया, उसके बाद मैंने बैक स्पेस का बटन दबाऊंगा तो ये क्या होगा, ये सारे बैक हो जाएंगे, हटते जाएंगे एक एक करके, जहाँ तक आपको हटाना है वहाँ तक हट जाएंगे। चलिए टाइपिंग ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट में कंट्रोल की। इन कीज को अकेले या अन्य कीज के साथ कोई निश्चित कार्य करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। एक समान कीबोर्ड में अधिकतर कंट्रोल की, अल्ट की, विंडोज की, एस्केप की का प्रयोग कंट्रोल की के रूप में किया जाता है। इसके अलावा मेन्यू की, स्क्रॉल की, पॉज ब्रेक की, प्रिंट स्क्रीन की आदि की कंट्रोल की में शामिल होते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारे जो सारे की आप देख रहे हैं जो हमने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, कंट्रोल की, अल्ट की, विंडोज़ की, ये सब के बारे में आपको डिटेल बताता हूँ। और ये हमारा चैप्टर बहुत बड़ा हो जाएगा क्योंकि अभी हमने सिर्फ फंक्शन की, टाइपिंग की और कंट्रोल की के बारे में बताया है। तो कंट्रोल की करके मैं यहाँ पे कंप्लीट करूँगा और नेक्स्ट चैप्टर में इंडिकेटर की, नेविगेशन की, न्यूमेरिक की के बारे में बताऊँगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट करें हम बताते हैं ESC। ESC मीन्स एस्केप की क्या होता है। चलिए ESC की का यूज वर्तमान में चालू किसी टास्क को कैंसिल करने के लिए किया जाता है। इसका पूरा नाम है एस्केप की। यस फ्रेंड, आप ये जो बटन देख रहे हैं कीबोर्ड के लेफ्ट साइड में टॉप कॉर्नर में दिया रहता है। आप एस्केप की जैसे ही बटन प्रेस करेंगे इससे आपका जो भी वर्क है वो कैंसिल हो जाएगा। नेक्स्ट की है विंडोज लोगो की। ये देखिए कीबोर्ड के सबसे नीचे लेफ्ट साइड में तीसरे नंबर पर फंक्शन और अल्ट के बाजू में जो दिखेगा इसको विंडोज लोगो की है। इस की का यूज स्टार्ट मेन्यू को ओपन करने के लिए किया जाता है। यस फ्रेंड, जैसे ही आप लोग विंडोज की को प्रेस करेंगे तो आपका मेन्यू बार खुल जाएगा और जो वर्क करना चाहेंगे आप उसमें वर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट की है मेन्यू की। कीबोर्ड के लेफ्ट साइड में अल्ट और कंट्रोल के बीच में जो आपको दिखेगा इसको मेन्यू की कहते हैं। इसका काम, मेन्यू की माउस के राइट क्लिक के समान ही कार्य करती है। यह किसी चुने हुए प्रोग्राम से संबंधित विकल्पों को ओपन करती है। आप कोई भी प्रोग्राम फाइल आपको उसमें होगा तो राइट क्लिक करेंगे तो उसके बारे में आप ओपन कर सकते हैं और जो भी आपको करना है जैसे डिलीट करना है, रीनेम करना है वो भी कर सकते हैं।
तो वो विकल्प आपको कीबोर्ड में भी दिया हुआ है। नेक्स्ट की है अल्ट की और कंट्रोल की। कंट्रोल की का पूरा नाम कंट्रोल की होता है, इसका यूज कीबोर्ड में शॉर्टकट में किया जाता है। सेम अल्ट, अल्ट की का पूरा नाम अल्टर की, इसका भी शॉर्टकट के लिए किया जाता है। कंट्रोल एवं अल्ट कीज का प्रयोग अक्सर कोई विशेष काम करने के लिए अन्य की के साथ संयुक्त रूप में किया जाता है। जैसे कंट्रोल और सी को एक साथ सॉरी दोस्तों, यस, कंट्रोल और सी एक साथ आप दबाएंगे तो कोई भी टेक्स्ट आपका कॉपी हो जाएगा, और कंट्रोल वी करेंगे तो पेस्ट हो जाएगा। इसीलिए कंट्रोल का इसमें वर्क होता है जो शॉर्टकट के रूप में कार्य करता है। चलिए नेक्स्ट की हमारा प्रिंट स्क्रीन की। यह प्रिंट स्क्रीन की कुंजी, प्रिंट स्क्रीन एक उपयोगी कुंजी है जो अधिकांश कीबोर्ड में पाई जाती है। अधिकांश कीबोर्ड और पर्सनल कंप्यूटर द्वारा समर्पित होती है। इसका कोड है U+2399। प्रिंट स्क्रीन के लिए असाइन किया गया यूनिक कोड 1 है। प्रिंट स्क्रीन की कुंजी उपयोगकर्ता को स्क्रीन डिस्प्ले पर मिलने वाली छवि या टेक्स्ट को कैप्चर करने की कार्यक्षमता प्रदान करती है। इसको सिंपल भाषा में बता दूं आपको, आप अपने कीबोर्ड में जाएंगे, विंडोज की प्रेस करेंगे और साथ में प्रिंट की जो आप देख रहे हैं ये आपको ऊपर में दिख जाएगा कीबोर्ड के सबसे ऊपर में, और जो विंडोज की है कीबोर्ड के सबसे नीचे में। आप दोनों के एक साथ प्रेस करेंगे, जो भी आपका मॉनिटर में है जो आपको दिखाई देगा डिस्प्ले में वो आपका कैप्चर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट इंडिकेटर की। हमारा टॉपिक बहुत बड़ा हो रहा है, ये वीडियो हो जाएगा 20 मिनट का, अभी हमने 11 मिनट का बनाया है। इंडिकेटर की नेविगेशन की नंबर की ये हम नेक्स्ट पार्ट में सीखेंगे। ओके दोस्तों, थैंक यू। अब नेक्स्ट पार्ट के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक करके कमेंट में बताइए हमारी वीडियो आपको कैसे लगी। थैंक यू दोस्तों।